क्या आपने कभी सोचा है मंदिर की घंटी बजाने से मन अचानक शांत क्यों हो जाता है? जब घंटी बजती है तो उसकी फ्रीक्वेंसी रेंज लगभग 500 से 1000 हर्ट्ज होती है, जो ऑडिटरी कॉर्टेक्स को एक्टिवेट करके अल्फा ब्रेन वेव स्टेट इंड्यूस करती है। इससे स्ट्रेस हार्मोन कॉर्टिजोल कम होता है और फोकस न्यूरोट्रांसमीटर्स बढ़ते हैं। यानी घंटी का वाइब्रेशन न्यूरोअगोस्टिक थेरेपी की तरह काम करता है। लेकिन लगातार घंटी के पास रहने से हियरिंग थ्रेशोल्ड शिफ्ट हो सकता है, इसलिए ज्यादा देर पास ना रहें। मंदिर की घंटी सिर्फ आवाज नहीं, मस्तिष्क का टर्निंग फोर्क है। ऐसे ही वैज्ञानिक रहस्य जानने के लिए सब्सक्राइब करें।